नमस्कार, मैं हूं दीपक मौर्य। आप देख रहे हैं गुरु भारत दर्शन न्यूज नेटवर्क। गुरु भारत दर्शन न्यूज नेटवर्क में आपका तहे दिल से स्वागत है। आप देख रहे हैं भारत पाक की वॉर की खबरें। भारत में पाकिस्तान की नींद हराम कर दी है। सिंदूर ऑपरेशन द्वारा भारत ने बदला लिया पाकिस्तान से। आतंकी हमला महंगा साबित हुआ पाकिस्तान के लिए। भारत ने घुसकर मारा। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर बारूद की बारिश की है। आप देख रहे हैं भारत की बारूद की बारिश। भारत ने पूरे आतंकी ठिकानों को नेस्तनाबूद कर दिया है। क्या पाकिस्तान इस हमले से उभर पाएगा? आतंकी हमला। क्या भारत पाकिस्तान के खिलाफ रोबोटिक आर्मी का इस्तेमाल कर सकता है? जल लेकर आ रहा हूं रोबोटिक आर्मी व्हिडिओ। या कार्यक्रमाचे प्रायोजक आहेत श्री स्वामी समर्थ कोचिंग क्लासेस। आपण एका चांगल्या क्लासेसच्या शोधात आहात का? तर चला मग श्री स्वामी समर्थ क्लासेस 1ली ते 7वी विद्यार्थ्यांसाठी आजच कॉल करा। लोकेशन सनई रोड, स्वातंत्र्य सैनिक कॉलनी, आंबेजोगाई। 7385 79 80 80। नमस्कार, मैं हूं दीपक मौर्य। आप देख रहे हैं गुरु भारत पर भारत पाकिस्तान वॉर की खबरें। क्या भारत विश्व गुरु बनने की कगार पर खड़ा है? क्या है ये तीसरे महायुद्ध का संकेत? क्या हिंदुस्तान कर सकता है रोबोट आर्मी का इस्तेमाल इस लड़ाई में? बहुत ही महंगा साबित हुआ है पाकिस्तान के लिए पहलगाम का हमला, आतंकी हमला। अब एक नजर डालते हैं चांदूर बिस्वा की गांव की आपराधिक कहानियों पर। अब देखिए गुरु भारत दर्शन पर देश और दुनिया की क्राइम खबरें। मैं हूं दीपक मौर्य, क्राइम रिपोर्टर। देश और दुनिया की क्राइम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें गुरु भारत दर्शन न्यूज नेटवर्क। आप देख रहे हैं भारत में सबसे ज्यादा पसंद किया गया नेटवर्क, यानी कि गुरु भारत दर्शन न्यूज नेटवर्क। गुरु भारत दर्शन न्यूज नेटवर्क में आपका तहे दिल से स्वागत है। स्पोर्ट न्यूज, पॉलिटिक्स न्यूज, बॉलीवुड न्यूज, सुपर फास्ट न्यूज में आपका तहे दिल से स्वागत है।